अगर जो आप भी अपने मैक्रोन की वो तमाम गैर ज़रूरी आवाज़ें जो आपके मन से बेफजूल की आती हैं बंद करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं ₹1 में आपके मैक्रोन की वो तमाम गैर ज़रूरी आवाज़ें जो आपको डिस्टर्ब करती हैं वो बंद करना सिखाऊँगा। जी हाँ, ₹1 के स्ट्रोक की मदद से। अब आपको मैकेनिक के पास जाकर 1000-2000 खर्च करने की ज़रूरत नहीं। ₹1 में अब आप अपने घर में ही अपने मैक्रो ओवन की तमाम गैर ज़रूरी आवाज़ें ये वीडियो देखकर बंद कर देंगे। तो आइए फ्रेंड वीडियो की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। फ्रेंड क्या हाल है तमाम दोस्त खैरियत से हैं। मैं हूं आपका दोस्त आसिफ हुसैन और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आसिफ इलेक्ट्रिकल। तो फ्रेंड ये हमारे पास एक डॉलन्स का मैक्रो ओवन है। ये दोनों पे ट्रिक इस्तेमाल हो सकता है, ओवन हो या मैक्रो ओवन हो। तो हमने फ्रेंड इसको सबसे पहले आपको स्विच लगा के चला के चेक कराएंगे कि ये कैसी कैसी आवाज़ें निकाल रहा है। फिर हम आपको बताएंगे कि इसका फॉल्ट हमने कैसे दूर करना है, वो भी घर में। तो हमने इसे ऑन कर दिया, ये देखें। तो इसमें आवाज़ें आपको सुनाई दे रही हैं, कैसी कैसी इसमें से आवाज़ें जो आ रही हैं। तो फ्रेंड हमने ये तमाम आवाज़ें बंद करनी है। तो अब हम इसे ऑफ़ कर देंगे इसको, और ऑफ़ करने के बाद हम इसका स्विच निकालेंगे और इसे सही करना शुरू करेंगे। आप ये बड़े आराम से अपने ही घर में इसे सही कर सकते हैं, कोई मुश्किल काम नहीं है इसका। स्विच हमने निकाल दिया इसका, और सबसे पहले हमने इसके जो है पेच खोलने हैं। बॉडी के साइड पे 1 या 2 पेच लगे होंगे और बाकी बैक साइड पे लगे होंगे पेच। तो हमने तमाम पेच खोलने हैं। तो फ्रेंड जब तक हम पेज जो है इसके साइडों के कवर के खोल रहे हैं, हमारा हाथ जो मसरूफ़ है, आपका हाथ खाली है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर जो आपको वीडियो अच्छी लग रही तो वीडियो को लाइक भी दे सकते हैं। और जहाँ कमेंट्स की जगह है वो आपके लिए बनाई गई है कि आप अपनी राय का इज़हार वहाँ कर सकते हैं। आप जो राय देना चाहते हैं वीडियो के मतलब तो वो वहाँ दे सकते हैं। तो हमने तमाम बॉडी के कवर के जो पेज लगे हैं वो खोल लेने हैं ऊपर वाले, और खोलने के बाद इसको कवर को हमने बैक साइड पे खींचना है, तो ये आराम से बाहर आ जाएगा। कुछ इस तरह से हमने सारे पेज खोल लिए हैं। अब हम इसके कवर को बैक साइड की तरफ खींचेंगे तो ये बहुत ही आराम से आ जाएगा। ये आगे लॉक में फंसा होता है, तो ये देखें ये निकल के आ गया। ठीक है फ्रेंड, तो ये कवर हमारा जो खुल गया है मैक्रो ओवन के ऊपर का। अब हम आपको इसके अंदर से नज़ारा दिखाते हैं, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम ये आपको नज़र जो फ्रंट पे आ रही है, ये गन है, इसने ये ट्रांसफार्मर है, ये इसका टाइमर है, और ये इसका कैपेसिटर है। और हमारा फॉल्ट कहाँ है, ये इसका फ़ैन है। तो यहाँ हम आपको दिखलाते हैं इसमें क्या हमारे इसमें फ़ॉल्ट है। तो ये आपको नज़र आ रहा है, इसमें धागा इसमें ऐसे फंसा हुआ है जैसे डोर की चरखी नहीं होती है जिससे डोर गुड्डी उड़ाते थे किसी टाइम पर, उस तरह समझ लो ये चरखी बनी हुई है। इसमें तो ढीसरा धागा जो है फंसा हुआ धागा, हमने ये धागा जो है रिमूव करना है। फिर हम इसके अंदर क्या करेंगे, पहले इसका हम धागा जो है किसी तरीके से निकाल लें। तो अगर जो आपके पास नोक प्लास है तो ठीक है, नहीं तो कोई भी चिमटी से आप जो ट्यूज़र जो होता है उससे भी निकाल सकते हैं। तो आपने ये आराम आराम से इसको निकाल लेना, धागे को खींच खींच के थोड़ा थोड़ा करके। अगर जो आप फ़ैन खोलेंगे तो फिर आपको मुश्किल हो जाएगी पेच से फिट करने की। तो हम आपको बहुत ही इसी तरीक़ा से समझा रहे हैं, इसी तरीके से। ये देखें धागा कैसे निकल रहा है, जैसे ये गुड्डी चिमटता रहा है। हाँ ये देखें, तो यही धागे जो अंदर गए हैं हवा के ज़रिए, तो ये इसके पंखे के बुशों के अंदर जो है डिस्टर्ब कर रहे हैं। ये देखें धागा निकली जा रहा है। मैंने फ्रेंड और भी मैक्रो ओवन की रिपेयरिंग की वीडियो बनाई हुई है जिसमें गन रिपेयरिंग है। अब पंखा थोड़ा रिलैक्स हो गया है, तो इसमें ये देखें कितना ढीसरा जो है वो धागा निकला इसके अंदर से। तो फ्रेंड अब हम इसे ऑन करके चेक करते हैं इसकी आवाज़ ख़त्म हो गई कि नहीं शोर की, ताकि इसे फिट करें। तो इसे हम ऑन करते हैं। तो ये देखो मैंने ऑन किया, लेकिन इसके अंदर आवाज़ जो अभी भी आ रही है फ़ैन में से ना, आवाज़ अभी भी है। तो हमने क्या करना है, इसे हमने दोबारा से ऑफ़ करेंगे इसे, और इसका स्विच लाजमी निकालना है आपने। ठीक है, इसे ऑफ़ कर दिया हमने, उसका स्विच निकाल लिया हमने। ठीक है, अब फ्रेंड हमें चाहिए एक स्ट्रा जिसकी मदद से हम इसके फ़ैन बुश में जो है ऑयल पहुँचाएँगे। तो ये हमारे पास स्ट्रा है, किसी भी जूस कॉर्नर की दुकान से या चीज़ों की दुकान से, जहाँ से बोतलें या जूस मिलते हैं वहाँ से मिल जाएगा आपको। हमने क्या करने से थोड़ा सा जो है ना ऐसे स्लोप में कर देना है। इसकी आगेली साइड पे कोई भी हम बॉक्स या कोई चीज़ रख देंगे, ताकि जो है फ़ैन का मुँह जो है इसके बुशियों का नीचे की साइड पे हो, और हम स्टॉक में जैसे जो इसमें ऑयल डालें तो वो बुशियों तक पहुँच जाए। ठीक है फ्रेंड, तो हमने ये ऐसे रख के देखेंगे, ये हमारा थोड़ा लंबा है इसका, तो हमसे थोड़ा काट लेंगे स्ट्रा को।
ताकि आपको नज़र आएगा कि तो ऑयल कहाँ से जा रहा है। ऐसे हमने इसके रखना है बुश के पास, और ऐसे करके हमने इसे 2 या 3 ड्रॉप जो है ऑयल के डालने हैं। इसमें जो ऑयल डालें मोबिल ऑयल नहीं है, ये मोबिल ऑयल नहीं है, ये मशीनी ऑयल होता है ना जो सिलाई मशीन में डालते हैं, ये वो वाला ऑयल है। ठीक है फ्रेंड, इसमें 2 या 3 कतरे आपने डाल के तो फिर ना आपने से थोड़ा सा रवां करना है, इसके फ़ैन को हिलाना है। ठीक है, तो अगर जो आप स्विच लगा के हिलाएंगे तो आपके लिए नुकसान हो जाएगा, क्योंकि खुला हुआ है ये। तो आपने हाथ से ना से इस तरह, जिस तरह मैं कर रहा हूँ इस तरह थोड़ा घुमाना है आपने, ताकि जो ऑयल है ना इसके बुशों तक पहुँच जाए। ठीक है फ्रेंड, आपने ऐसे हिलाना है इसे, ताकि ऑयल जो है वो अंदर इसके बुशों तक पहुँच जाए। स्विच नहीं आपने लगाना अभी, नहीं तो आपको करंट पड़ सकता है। ठीक है, तो ये हमने इसे रवां कर लिया है। अब हम इसे जो दोबारा जो है फिट करेंगे, तो जिस तरह हमने खोला था, तो अब जब फिट करने की बारी होती है तो फॉरवर्ड करते हैं। जिस तरह हमने इसे खोला था तो वापस इसको हम फिट करना शुरू करेंगे। तो हम इसका जो कवर है वो बैक साइड से, अब हमने पीछे की साइड पे खींचा, तो अब हम इसे आगे की साइड को धकेलेंगे ताकि इसके लॉक जो है अगले पतरियाँ फंस जाएँ आगे की साइड पे। ठीक है इस तरह फ्रेंड। तो फ्रेंड और भी मैं वीडियो बनाई हैं, आप मैक्रोमन के गन रिपेयर करना सीख सकते हैं। पेच हम तुम्हारे बॉडी के लगाएंगे जो जैसे हमने खोले थे। जब तो मैं पेच लगा रहा हूँ आपको बताता जाऊँ। हमने मैक्रोमन के गन रिपेयरिंग की वीडियो काफ़ी बनाई हुई है, मैक्रोमन रिपेयर करने के काफ़ी वीडियो बनाई हुई है, मैक्रोमन से जो पटाखों की आवाज़ें आती हैं उसकी भी वीडियो बनाई हुई हैं। तो आप मेरी आईडी का विज़िट कर सकते हैं, तो आप आराम से अपने घर में ही तमाम ये फ़ॉल्ट दूर कर सकते हैं। जहाँ आप इतने इतने पैसे किसी मैकेनिक को देते हैं, आप अपने घर में ही रिपेयर कर सकते हैं सारा कुछ। बहुत आसान तरीके मैंने बताए हैं, कोई मुश्किल तरीका मैंने नहीं बताया। तमाम पेच हमने लगा लेने हैं। इसका कवर का कोई भी पेच छोड़ना नहीं, आपने तमाम पेच लगाने हैं और टाइट करने हैं, नहीं तो ये वाइब्रेट बहुत ज़्यादा करता है जबकि पेच ना लगे हों। ठीक है फ्रेंड, हमें तमाम इसके जो पेच वो लगा लेने हैं। ये पेच हमारे तमाम लग गए हैं। अब हम आपको ना से चला के चेक कराएंगे, लेकिन जल्दी से आप जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें ताकि हम स्विच लगाएँ। तो स्विच हमने इसका लगा दिया है, और हम इसे अब आपको वाटर रख के इसकी आवाज़ सुनाते हैं। तो ये बिल्कुल ही आवाज़ जो इसकी गायब हो गई है, ऐसे लगा जैसे चल रहा नहीं है, लेकिन ये चल रहा है। तो फ्रेंड, इजाज़त लेने से पहले गुजारिश है, अगर जो आप किसी भी बिजली की बचत या वाटर मोटर की रिपेयरिंग के बारे में या इलेक्ट्रिक के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो आप मेरी आईडी का विज़िट कर सकते हैं। मैं काफ़ी वीडियो जो मैंने बना के रखी हुई हैं, आपको मेरी वीडियो को फ़ायदा ही मिलेगा, नुकसान कोई भी नहीं होगा इंशाल्लाह। पानी जो हमारा गर्म हो गया है इसको हम ऑफ़ कर देते हैं। अगर जो आपका गैस का बिल ज़्यादा आ रहा है, बिजली का बिल ज़्यादा आ रहा है, या किसी भी इलेक्ट्रिक के बारे में आपको कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है, तो आप मेरी आईडी का विज़िट करें, उसमें वो तमाम वीडियो आपको लाजमी मिलेंगी। तो मैंने काफ़ी इलेक्ट्रिक के बारे में वीडियो बनाई हुई हैं, तो जो है आप विज़िट करेंगे तो आप वहाँ से कुछ सीख कर आएँगे, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपका टाइम जो है वो वेस्ट, जिसे ज़ाया कहते हैं ना, वो नहीं होगा। तो फ्रेंड, आज तक के लिए इतना था। इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। जाने से पहले फिर वही गुजारिश, जो दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छी लग रही तो एक लाइक भी बनता है। तो फ्रेंड, अपने दोस्त अपने भाई आसिफ सर को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।